आप सही भक्तों को राधे राधे। तो आज हम सही भक्तों के लिए इस वीडियो के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से एक ऐसा महाप्रयोग बताने वाले हैं जिससे आपको बेशुमार धन दौलत प्राप्त होगी। कहीं से भी हो, कैसे भी हो, आपको निश्चित ही लाभ होगा। रोजाना आपके पास धन आता रहेगा। यदि आप कर्जे में डूबे हुए हैं, आपका कारोबार व्यापार नहीं चल रहा है, आप दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, इधर उधर सारा दिन भटकते भटकते व्यतीत कर देते हैं, कहीं से कोई भी लाभ नहीं हो पा रहा, आपको नौकरी नहीं मिल पा रही, कारोबार व्यापार आपका चल नहीं पा रहा, आप कर्जे से मुक्त नहीं हो पा रहे, और इसके लिए आपने अनेकों प्रकार के पूजा पाठ अनुष्ठान किए हुए हैं। भगत सियानों के पास गए, ब्राह्मण ज्योतिषों के पास गए, अपनी हस्तरेखा दिखाई है, जन्म पत्र कुंडली दिखाई है, उसके द्वारा बताए गए अनेकों प्रकार के उपाय भी किए हुए हैं, लेकिन कहीं से कोई भी आपको लाभ नहीं हो पा रहा, कहीं से कोई भी आपको फायदा नहीं हो पा रहा। आप कर्जे में डूबते चले जा रहे हैं, कहीं से भी किसी भी प्रकार से आपको पैसा नहीं मिल पा रहा। आपने अनेकों प्रकार के उपाय किए हुए, उपाय कर करके थक चुके हैं और हार कर आप अपने घर बैठ गए हैं। तो आप इस महाउपाय को कीजिए, निश्चित ही आपको बेशुमार धन दौलत आपको प्राप्त होगी। यदि आपके जमीन में या घर मकान में कहीं भी धन भी गड़ा हुआ है, आपने उसको ला की कोशिशें की हुई हैं, परंतु वह धन आपको प्राप्त नहीं हो पा रहा, उसको निकलवाने के लिए आप अनेकों भक्तों सियानों के पास चक्कर काट रहे हैं, लेकिन कोई भी उस धन को नहीं निकाल पा रहा। तो यदि आपके जमीन के अंदर भी धन गड़ा हुआ है या पूर्वजों की संपत्ति है, जिस किसी कारणवश बाधा अड़चनों के कारण आपको नहीं मिल पा रहे, तो वह भी इस उपाय को करने से शीघ्र ही आपको मिल जाएगी। तो कैसे करना है, कब करना है, किस समय पर करना है, क्या इसकी विधि है, इसकी संपूर्ण जानकारी है तो इस वीडियो में आप हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहें। और जिस किसी भक्तजन ने हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया वह सर्वप्रथम सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट बॉक्स में जाकर के राधे राधे अवश्य लिखें। जैसा कि हम आप सभी को बता रहे थे, यदि आपके पूर्वजों की जमीन है और आपको वह प्राप्त नहीं हो पा रही, आपने अनेकों कोशिशें की हुई हैं, जान पहचान वालों से निकलवाने की कोशिश की है, तंत्र मंत्रों के द्वारा कोशिश की है, ओने टोटकों के द्वारा कोशिश की है, लेकिन फिर भी आपके पूर्वजों की जो संपत्ति है वह आपको नहीं मिल पा रही, आपको उसका हिस्सा नहीं मिल पा रहा, या आपकी जमीन के अंदर जो धन गड़ा हुआ है उसको आप प्राप्त करना चाहते हैं, हासिल करना चाहते हैं, परंतु उसमें अनेकों प्रकार की बाधाएं आ रही हैं, आप उसको निकाल नहीं पा रहे, या आपकी नौकरी नहीं लग पा रही, कारोबार व्यापार करते हैं परंतु उसमें लाभ नहीं हो पा रहा, बार बार हानि नुकसान हो जाते हैं, किसी से पैसा उधार ले लेते हैं तो वह कर्जा बनकर हमारे सर पर बैठ जाता है, हम धन से परेशान हैं, कहीं से भी किसी प्रकार का कोई हमको लाभ नहीं मिल रहा, दिन प्रतिदिन पैसे के लिए हमें दूसरों के समक्ष हाथ फैलाते रहना पड़ता है। तो ऐसे में आपको क्या करना है, इस प्रयोग को आपने, इस उपाय को गुरु पुष्य नक्षत्र, रवि पुष्य नक्षत्र या मकर संक्रांति, होली या दीपावली, इसके साथ साथ ग्रहण काल, इन समय पर आपने इस महाप्रयोग को करना है। ध्यान रखें, जो भी तिथि समय हम बार आपको बताते हैं उसी समय तिथि वार पर आपने इस प्रयोग को करना है। कहते हैं यदि कोई भी कार्य शुभ समय पर किया जाता है तो निश्चित ही सफल होता है, निश्चित ही उसका लाभ हमें मिलता है। इसलिए आप जब भी जो भी उपाय करते हैं उसमें जो भी समय तिथि बताई गई हो उसी पर आप करें, और इसके साथ साथ मन में श्रद्धा विश्वास के साथ उस पूरे को करें। यदि हमारे मन में विश्वास हो तो निश्चित ही हम अपने कार्यों में, अपने उद्देश्य में सफल हो पाते हैं। तो क्या करना है, आपने मिट्टी का एक छोटा सा कुल्हड़ लेना है। आप सभी कुल्हड़ को जानते होंगे, कई जगहों पर चाय हम जहां भी पीते हैं तो वहां में उस मिट्टी के बर्तन में चाय दी जाती है। ऐसा ही आपने एक छोटा सा कुल्हड़ लेना है और इसके साथ साथ एक काला धागा लेकर के कुल्हड़ के मुख का जो मुख होता है उसके ऊपर उसको बांध दें। अब बांधने के बाद उसके अंदर आपने 11 लौंग डालनी है, 11 हरी इलायची डालनी है, और उसके साथ साथ एक नींबू लेकर के और उसको बीच में से 4 टुकड़े करके उसके अंदर डाल दें। इसके साथ साथ एक जायफल, उसके साथ साथ थोड़ा सा उसके अंदर भीमसेनी कपूर, इन सभी समुदायों को उसके अंदर आप डाल लें, और उसके साथ साथ थोड़ा सा
जो तिल का तेल होता है, ज़्यादा नहीं तो केवल 10 ग्राम 20 ग्राम उसके अंदर तेल डाल लें। अब तेल डालने के बाद थोड़ा सा काला कपड़ा लें और काला कपड़ा लेकर उसके मुख को ढक दें। अब इसके बाद यदि आपको लगता है जहाँ कहीं भी हमारी ज़मीन के अंदर धन गड़ा हुआ है, आप उस जगह पर उसको रख दें। यदि आपके दादे परदादों की ज़मीन है या धन दौलत है वो आपको प्राप्त नहीं हो पा रही, तो किसी भी आप एक भोजपत्र का टुकड़ा लेकर के और लाल पेन के द्वारा अपने पूर्वजों का, अपने दादे परदादों का नाम उसके ऊपर लिख करके और जो मिट्टी का कुल्हड़ लिया हुआ है उसके अंदर आप उसको डाल दें। और यदि आपका कारोबार व्यापार क्षेत्र नहीं चल रहा है, तो आप कारोबार व्यापार क्षेत्र में जो आपने मिट्टी का कुल्हड़ लिया हुआ है और उसके अंदर इन सभी समुदायों को रख करके आप ईशान कोण दिशा में रख दें। यदि आपके घर में किसी प्रकार की समस्या चल रही है, किसी प्रकार की बाधा चल रही हैं, किसी ने बांध दिया है, काला जादू कर दिया है, या अनहोनी घटना उस घर में होती रहती हैं, या अनेकों तरह की अजीब प्रकार की आवाज़ें आपको उस घर में सुनाई देती हैं, या किसी प्रकार की कोई नेगेटिव एनर्जी है, या किसी प्रकार की कोई परछाई आपको नजर आती है, तो ऐसे मकान में आप अपने घर के दक्षिण दिशा के कोने में उसको आप रख दें। अब सारी रात उसको रखा रहने दें। अगले दिन सुबह उठें, उठ करके सूर्य उदय से पहले तारों की छाया में, अंधेरे में उसको आप, उस मटकी को जो आपने कुल्हड़ रखा हुआ है उसको आप वहां से उठा लें और कहीं भी एकांत जगह पर आप जंगल में जा करके जमीन के अंदर उसको आप गाड़ दें। जैसे ही आप इस उपाय को करते हैं, उसी तरह दूसरी तरफ आपका भाग्य, किस्मत, सितारा बुलंद होने लगता है, आपका भाग्य चमकने लग जाएगा। केवल 24 घंटे के अंदर ही इस उपाय का रिजल्ट आपको प्राप्त हो जाएगा। कहीं ना कहीं से कैसे भी आपके चारों दिशाओं के रास्ते खुल जाएंगे, शीघ्र ही आपकी मनोकामना पूर्ण होने लगेंगी। तो इसी तरह हम आप सभी भक्तों के लिए और नए उपाय के साथ, नई वीडियो के साथ आप सभी के समय उपस्थित होंगे। तब तक के लिए सभी भक्तों को इस सुंदर ज्योतिष चैनल तरफ से सभी को राधे राधे।